लॉन्ग कोट जर्मन शेफर्ड लेने से पहले ये जान ले वरना पछताना पड़ेगा। नंबर 1, स्किन इन्फेक्शन। दोस्तों लॉन्ग कोट जर्मन शेफर्ड को स्किन एलर्जी काफी ज्यादा होती है। नंबर 2, स्पाइनल प्रॉब्लम। दोस्तों लॉन्ग कोट जर्मन शेफर्ड के पिछले पैर काफी मुड़े हुए होते हैं जिससे इनकी रीढ़ की हड्डी पूरी तरीके से डैमेज हो जाती है। नंबर 3, एनर्जी। दोस्तों लॉन्ग कोट जर्मन शेफर्ड एनर्जेटिक नहीं होते और ये हर समय सुस्त रहना पसंद करते हैं। नंबर 4, ग्रोथ। दोस्तों इनकी ग्रोथ काफी धीमी होती है जिससे इन्हें काफी बीमारियों का सामना भी करना